ਕਾਦ ਤੇ ਆਪੂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆਪਣੀ ਇੱਥੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਇਹ ਅੰਬੈਸੀ ਦੇ ਥਰੂ ਆਪਾਂ ਉਸ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਜੋ ਹਿਲਾ ਦਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਜੋਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਨ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਲ ਬਲੇ ਹਨ ਉਹ ਤਦ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਗੇ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਸਕਾਂਗੇ ਸੋ ਸਰਦਾਰ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਿਸਾਨ ਏਕਤਾ ਹਾਂ
ਸਰਵਰੀ ਜਰਮਨ ਜਾਣ ਕੇ ਉਹਦਾ ਜਹਾਜ਼ ਤੇਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਪਵਾਉਂਦਾ ਬਾਹਰ ਬਾਹਰ ਲੈ ਗਿਆ ਜੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਉਹਦਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਪਰ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੋਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਰਹਿਣਗੇ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਲੋਕ ਇਨਸਾਫ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਉਣੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਨੇ ਕਿ ਆਂਦੇ ਹੋਏ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਦੋ ਰੱਦ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਭਾਈ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੋ ਬਲਬਲੇ ਹਨ ਉਹ ਅਤੇ ਲੋਕ ਇਨਸਾਫ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬੱਬਰ ਖਾਲਸਾ ਦੇ ਮੁਖੀ ਭਾਈ ਗੁਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਾਲਾ ਜੋ ਟੋਲਨ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਸਮੇਤ ਆਏ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੋ ਇਹ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਏ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ ਆਏ ਨੇ ਪਰ ਇਹ ਭੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਭਾਗ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਤਾਵਾਂ ਬੱਚੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ ਅੱਜ ਕਹਿਣ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਏ ਨੇ ਵਾਪਸ ਕਰ ਲਵੋ ਅਤੇ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇਗੀ ਜੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਉਹ ਦਿਨ ਵੀ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਿੱਖ ਆਪਣਾ ਖਾਲਸਤਾਨ ਲੈ ਕੇ ਰਹਿਣਗੇ ਆਪ ਜੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਮਾਰਿਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗਾ ਪਊਗਾ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਿਸਾਨ ਏਕਤਾ ਲੈ ਕੇ ਰਹਾਂਗੇ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਲੈ ਕੇ ਰਹਾਂਗੇ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਸੋ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਾਂਗਾ ਇਹ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕਰਿੰਦਿਓ ਇਹ ਜੋ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਇੱਥੇ ਫਰੈਂਕਫਰਟ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਅੰਬੈਸੀ ਮੋਹਰੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਆਪਣਾ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਆਏ ਨੇ ਕੋਈ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਭਰਾ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਿੰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਉਸ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇਕਾਂ ਹੀ ਭਰਾ ਸਾਡੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਨੇਕਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਿੱਟਾ ਸੱਟ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕੋਚੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਪਰ ਇਹ ਨਾਕਾਮਯਾਬ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਸੋਚ ਬੈਠੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸਿੱਖ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਇਹ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਆ ਪਰ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਆ ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਮੋਰਚਾ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਭੈਣ ਭਰਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਛੇਤੀ ਆਪਣੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਓਗੇ ਚੰਗੇ ਰਹੋਗੇ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਜਕ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਭਾਈ ਗੁਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਾਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਹੀ ਜਸ਼ੀਲੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਹਨ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਸਰਦਾਰ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੋਤਰਾ ਉਹ ਆ ਜਾਣ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣ ਸਰਦਾਰ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੋਤਰਾ ਸੋ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਜੋ ਪਿੱਠ ਸਿਆਪਾ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਭਾਰਤ ਜੋ ਬੰਦ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ
ते आप सब नूं पता है कि हिंदुस्तान किस तरह हमेशा जो धक्का अते जो उत्थे जबर जुर्म करदा आया है उसका विरोध दे विच जो अज सारे पंजाबियों के दिलों के रोस है वह जाहिर करने वास्ते सरदार नरेंद्र सिंह जी उतरा जर्मन के कोने कोने चो पहुंचे हुए सारे वीरां नूं वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। अज असी पंजाब ते खास तौर पर समूह भारत के किसानों की मंग से भारत बंद का जो सदा उन्होंने दिता उसते असी इतने फ्रैंकफर्ट जर्मनी विखे इकट्ठे हुए हैं। जर्मन सरकार ते भारत सरकार को यह दसन ले किसानों दी मंगा जायज़ ने तो लगभग एक साल तो इन मंगों मनवाने लिए संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन भारत सरकार ने अज तक किसानों 11 मीटिंगां करके अज तक उन्होंने कोई इंसाफ नहीं दिता तो ना ही कितने शो किया कि वह कानून वापस लैन में तैयार ने। अज भी अखबारों में खबर आ रही ने कि हूँ भारत सरकार तैयार हो रही है गलबात का सदा देने लई। कारण पंजाब के इलैक्शन आ रहे हैं, उत्तराखंड के इलैक्शन आ रहे हैं, यूपी के इलैक्शन आ रहे हैं, उन्होंने हार का जोड़ा दुख है वो सामने नज़र आता है तो सौन लगा जिस करके हो सकता आने वाले समय में किसानों गल कर पंजाब देश पंजाब जोड़ा वो मुड़ तो ही खेती प्रधान देश है तो वो किसानी जुड़िया हुआ तो पंजाब के किसान जोड़े ने उन्होंने जोड़ा सारा रहन सहन जो भी है दारो मदार है किसानी पर है बल्कि पंजाब जो खेती प्रधान देश है बहुत सारे सूबे भी जोड़े है वो खेती प्रधान ही ने उन्होंने खेती के हिसाब न ही जो इनकम हैगी है वो उन्होंने अपना गुजारा करना पैदा। लेकिन जो खेती जिते तक MSP की गल है फसलों की MSP कुछ होर होंगी है तो उन्होंने को व्यापारी कुछ होर रेटा से खरीद के लै जाते हैं। जेकर 2000 किसी फसल की MSP है 2000 क्विंटल की 800 850 600 तक की जोड़े व्डे व्यापारी ने मजबूर किसानों पासों खरीद के लै जाते हैं तो इस तरह किसानों दिन प्रतिदिन घसियारा बनाया जा रहा है। कल की आने वाला समा जेकर ये कानून लागू होंगे ने जिन्हों हाल की घड़ी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से पोस्टपोन किया होया स्टैंड बाई से रखा गया जेकर वह लागू हो जाते हैं तो लागू होने जोड़े किसान ने दिन प्रतिदिन गरीबी के होर नीवे होंगे जाएंगे तो उन्होंने अपना गुजारा करना मुश्किल होता जाएगा। पंजाब का जो पिछले 30-40 साल तो असं देख लीए पंजाब की पर कैपिटा जी इनकम है वह दिनों दिन प्रतिदिन डिग रही है, महंगाई बढ़ रही है, खादा बीज हर प्रकार की जी महंगाई ने लोगों का लक तोड़िया है। जिते डीजल पेट्रोल दी कीमत 30-40 रुपए होया कर दी सी अज 100 तो उपर चलिया गई हैं। कारण की कारण एक ही है कि जो कारपोरेट धाने ने वो काबज हो गए हैं, देश की जी सारी इनकम है वो कुछ लोगों के हाथ में चली गई है जबकि सरकार अपनी प्रजा लिए कानून बनाउंदियां ने तो यह कानून प्रजा के हित में हो ही लागू होंगे ने जिते जिते भी प्रजा दुखी है उत्थे सरकार ने वो चलन नहीं देंगे। आप देखिया पिछले समय के सदाम सोवियत यूनियन के बड़े बड़े जोड़े मुल्क ने इन्हों के डिकटेटर से वह भी जाते लगे ने इस करके सरकार पब्लिक पर देख के जनता के हित में कानून बनाने चाहिए ने ही जोड़े देश चल सकते हैं तो देश जोड़े उन्नति के राह पर चल सकते हैं। इन्हों को कहता होया ही मैं खिमा दा जा चढ़ा एक बार फिर बेनती करदा तो नाल ही चेतावनी भी देना कि भारत सरकार जोड़े 3 कानून लागू किए ने कि उन्होंने जल्दी तो जल्दी वापस करके किसानों खुशियां बख्शे तो खुशियां देवे ताकि वो अपने खेते दे विच खुशी नाल रह सकन उन्होंने भी 4 दिन आराम की जिंदगी बतीत हो सके। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। जो ये सन भाई नरेंद्र सिंह जी जिन्होंने अपने विचार रखे हैं मैं जो उस किसानों का दर्द लैके आए हुए साडे वीरां बेनती आ कि आप 2 घंटे लई जो ये प्रोटेस्ट रखा है तो बेनती आ कि थोड़ा जिहा चुप दा नाम
बचते हुए ना लगते बेनती आ कि आ जाओ क्योंकि इनू एक आप प्रोटेस्ट की जी शक्ल का रूप दे सकी क्योंकि अज जो ये नज़ारा है बेशक आप जो भारत बंद जो किसान की कॉल है उस कॉल के हक के नज़ारा किया जा रहा है क्योंकि बेशक अज साडियां खाशियां सहकौम दियां अपने आजाद घर खालिस्तान की है पर जो अज का नज़ारा है ये उन्हां किसानां दियां मंगां नूं समर्पित है क्योंकि इस विच असी जो कॉल दिती है वह कॉल समूह पंजाबियों समूह किसान हितैषियों की यह कॉल है इत्थे हर एक नूं जो किसानां दा हितैषी है उसनू अपने विचार रखण दा हक है तो इस दे नाल यह भी असं क्लीयर कर दिंदे हाँ कि जो सिख कौम है ये जां तां अपने उस देश अते कौम ले लड़दी है जां जो पंथ खालसा जदों गुरु ग्रंथ ते पंथ ते कोई भीड़ आउंदी है उस वेले अपनी लड़ाई लड़दा है ते जां खालसा पंथ जदों भी किसी नताने ते लंबाने ते कोई हुकूमत जुल्म करदी है ते जुल्म दे खिलाफ अपनी आवाज उठाउंदा है अज जो आजादी का खालसा पंथ है वह अपनी आवाज इस खालिस्तानी इस किसानी संघर्ष के उठा रहा है इस करके असी अज जो किसानी की उन्हां किसानां दे हक्कां की गल करते हाँ अते अज इस हिंदुस्तान के जो इत्थे भारत का जो इत्थे दा कौंसलेट खाना है उसने राही ये सुनेहा दे रहे हाँ कि असी उस किसानी संघर्ष उस किसानां दे नाल हाँ हुण मैं बेनती करता हाँ साडे बहुत ही सत्कार जो कि लंबे समय तो सिखां दी सिख सिद्धांतां दी गल करदे आ रहे हन अपने बड़े गुरद्वारा साहब दे नाल भी काफ़ी उन्हां दा प्रेम रहा है तेजा सिंह जी हुणी वह अपने विचारां राहीं उस किसानां दी हमायत करनगे सरदार जी वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह भारत की गौरमेंट नूं शर्म आनी चाहिए है इतनी शांति दे नाल मजदूर ते किसान अपना डेमोक्रेटिक हक मंगते और जो हिंदू भारत विच अंधेर करती है असी अखां नहीं डोटियां ये साडा पहला स्टेप है कि साढ़े भारतीय मजदूर नूं डेमोक्रेटिकल उन्हें हक मिले उस तो बाद जो गंदे काम होए हैं जिमें आई एस के अफीसर जिमें ने पंडितों नूं अगे पिछिया दे के असी सारा ठीक करना है असी उस कौम दे हाँ जब साढ़े पोतो सिख गरजा सिंह ते पोता सिंह जी दो काफ़ी सारी गौरमेंट नूं हिला दिता सी और असी तुहानूं फिर भी कहने भरावो जागो तुसी अपने आप नूं तुसी सानूं 74 साल झूठ बोल के ठगते रहे असी समझे साडे छोटे भरा ने कभी सुधर जाएंगे तुसी अपनी हिस्ट्री देख लो तुसी एक सफे का एग्जाम्पल दसो जो तुसी देश लई कुछ किया हो तुसी जम्मे ते अपनी हराम जिंदगी विच ते अपना इन्होंने गलत कामों के सारिआं नूं तुसी बर्बाद किया छोटी छोटी कौम ने सानू दशमेश पिता श्री गोबिंद सिंह जी ने ये ड्यूटी दी है कि जिते जेड़े दबे जाते हैं उन्होंने हक करना औरतों जो अपना बदल कर बलकार जो बलकार किया है वह भुल जाओ असी उन्हें भी थोड़े को लवेंगे सब तुम साढ़े 125,000 तो ज्यादा जवानों काउंटर करके मारिया वो असी एक केस जित गए हाँ कचहरी अजे भी कुछ है जेडे अपना अदालत है जेडे हक की गल कर असी उन्होंने एक एक बदला लवेंगे ऑफिशियल गौर अपना जो अपना कोटा वालों असी तेरे या मोदी तेरे झूठ नहीं करना है जी
ते इस करके तो चौत्तर सिर्फ मोदी भी नहीं आरएसएस जेडे होर जेडे कांग्रेस मिल के भी सिखा भी अपना जुलम करते रहे ने जागो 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 ओ तुसी 74 साल बड़े तुसी धोखे दिते ने असी जाग पे आए असी जाग पे आ एक साढ़े च इको कमी है असी कहने माफ कर दो शायद सुधर जाए पर कुत्ते रमी पूछ ली कदे नसी थी ये तुसी जेड़े ना वो पता नहीं कुत्ता भर गया तू रहने अच्छे पागल तुसी गऊ का मूत्र पींदे हो अपना गोबर खाते हो साढ़े भारत में वैसे फायदा है इतना खर्चा नहीं होगा पर तुसी लानती हो करदे काम कुछ हो कर ते वही गोबर ते मूत्र पीती रखो असी थानू कुछ नहीं कमांगे पर किसानों वाल अंगल भी नहीं चकरी मजदूरों का हक नहीं कर मारना असी जी असं गल इतने कर सकते सारी गल अभी नहीं तुम्हें पता पर तुम्हें पता है संभल जाओ संभल जाओ संभल जाओ वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी फतेह ये सन तेजा सिंह जी चावला जो बड़े ही लंबे समय तो फ्रेम फोर्ट में इतने नजदीक रह रहे हैं सो इन्होंने अते इन्हों तो पहला सरदार नरेंद्र सिंह भोदड़ा ने जिस तरह जो हिंदुस्तान की सरकार जो जबर जोर मतलब जो इतने कानून बनती है किस तरह अंकड़िया के नाल दसिया है कि किस तरह मंडी का भी खत्म किया जा रहा है किस तरह कुछ घराणियों जो कारपोरेट घराने हैं अडानी बानी तो होर जो हैं उन्होंने फायदा पहुँचाने वास्ते सारे जो कानून बनाए हैं तो हूँ मैं बेनती करूँगा सरदार प्रताप सिंह जी बब्बर जो कोलों तो आए हैं वो आज अपने विचार रख प्रताप सिंह जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह भारतवासियो 4000 साल का इतिहास है ना इस मोदी जालम सरकार ने चेहरा नंगा कर दिता बच्चे बच्चे नूं पता लग गया भी गुलामी का जूला जिहड़ा पा के रखिया ना 4000 साल तो मूल 10% तुसीं जिहड़ा 10% ब्राह्मण बोधी वाला मनो इन्हें 85% लोगों अपना गुलाम बनाया जातिवाद के आधार के उत्ते बना के 47 दे विच तुसीं साडे कतलेआम कराए मुसलमान भाईचारा ते सिख भाईचारा बना के ताडी शांति ने तुसीं सानूं बनाया पहलां तुसीं मिल रहे सी साडा कतल शांतमई तरीके तोपां मोहरे भी खड़ गए तोपां मोहरे उठ भी गए पर असी शांति नहीं छड़ी क्रेडिट साडा गंगा गांधी लै गया शांतमई असी सी तोपां मोहरे खड़े ये सारा इतिहास साडा आ अज का जो तुम काला कानून जोड़े तीन काले कानून लेंदे जम्मू कश्मीर के अपनी फसल का जो मोदिया सेबा का उतों पता लग गया भी ढाडिया जड़िया कालिया करतूत आदा तो उजागर हो रही है अज वर्ल्ड के उत्तर लांत पै रही है पर तुम अगे बेशर्म आ एक झूठ को 100 बारी बोलते हैं और सच करके मूहे पेश कर देने जिदा इंदिरा गांधी मुसलमान के नाल व्याई तुम उन्होंने बामणी बनाता बन गई क्योंकि वो एक झूठ 100 बारी तुम बोलिया इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी बनाती तुम वो मुसलमान के नाल गए थे एक दिन मुसलमान भाईचारे की भाभी सी ये तुहाडा यह झूठिया ने एक झूठ 100 वारी बोल के तुम उस झूठ को सच तब्दील कर दे तुम हमेशा हकों से डाका मारिया आ साडे गुरु महाराज सच्चे पातशाह ने उस टाइम 500 साल पहला लिख दिता ताडे 3% जो ब्राह्मण बोधी वाला जो मैनू आ मथे टिका ढेर धोती का खाई हथ श्री जगत कसाई तुम कसाई लोग वो 550 साल पहला साडे गुरु महाराज सच्चे पातशाह ने सू सुचेत किया उन्होंने नाल लैकी प्रेरता सानू चबला के खालसा रह लिया तब लग तेज व्यू में सारा जब गए जब यह गए मित्रण की रीत मैं ना करूँ इनकी प्रतीत जेड़े ब्राह्मण वाली रीतां रिवाजा करके आ गए तुहाडे थले वरते आ ना उन्होंने बदौलत मैं अपने भारत वासियों एक गल सुचेत करता हाँ अगर मूल 85 आप एक प्लेटफार्म सारे कट्ठे हो जाइए वो दिन दूर नहीं 3% जिहड़ा ब्राह्मण है साडे ते राज कर रहा सानू लड़ा के आप में जातिवाद दे नाते वो दिन दूर नहीं जिस दिन आप अपने राज भाग अपना कायम होगा मैं सुचेत करता इस चीज़ तो भी सारे
भी इस चीज के उत्ते अज जो मूल 85 है वह सारे सुचे थे एक प्लेटफॉर्म से इकट्ठे हो रहे हैं। मौलाना साहब भारत जोड़े मौलाना आ 25 करोड़ भारत में मुसलमाना की गिनती आ। मौलाना साहब साड़ी इस संयुक्त मोर्चे की स्टेज को लिया के असी बुलाए, उन्होंने समर्थन देता। अज मुसलमान भाईचारा, हिंदू भाईचारा, सिख भाईचारा, दलित भाईचारा, जो तुम दलित कहने असली वारस वह आ भारत ने, उन्होंने सारे ने एक प्लेटफॉर्म समर्थन दिता। एक 3% तुम थले लोग जोड़े आ ना, उन्होंने इन समर्थन दिता क्योंकि तुम साढ़िया जमीन को कारोबार उत्ते काजा करना चाहते हैं। अब तुम देख लिया जो नोटबंदी हुई है, दिता चोर बजारी की ना 6 महीने पहला अमित शाह इतने घूमता गया है, वो बंदे तुम भी पता आ वो जी करंसी तुम ना कहते भी बदली वाली, वो इतने नोट बदली कर ली, इतने अपने दले भेजे, ये थोड़िया करतूत है। तुम चोर लोग आ, जालमे आ, कौम को फतेह करवा हो। आज आप रल मिल के सारे प्लेटफार्म से इकट्ठे हो जाइए, अपने हकों प्रति सुचेत रहिए। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। सो इस वीर प्रताप सिंह जी बब्बर जिन्होंने बड़े ही जोशीले ढंग ने अपने विचार रखे हैं, क्योंकि हिंदुस्तान का तशद इन्होंने अपने शरीर के झलिया, जेल कट्टिया, बड़ा रोस है इन्होंने मन के। सो उन्होंने अपने दिल के बल बले सांझे किए। हूँ मैं बेनती करूँगा जथेदार सतनाम सिंह जी बब्बर होना, भावें कि उन्होंने शरीर जो है ढिला रहा है, तो पर 2 मिनट जरूर आके अपने विचार अपनी गल करे। जथेदार सतनाम सिंह जी, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। अज असी सारे इत्थे आए हाँ किसान भरावां दे हक दे विच गल करन दे लई, क्योंकि जिन्होंने अज साल दे करीब हो जगिया उस विवादों शुरू की गई पंजाब के विच तकलीफां जिन्ने जिन्ने दर्द जिन्ना जिन्ना दुख उन्होंने झगड़िया मैं कहना हाँ, मैं दसना चाहना हाँ। सानू पता होना चाहिए कि असी अज जे एक दिन के लिए कही भी चलो भी सुखी करो तो इतने जाके मैसिको अगे मुजाहरा करना, तो सानू इदा लगता भी खरे सानू कम सुख जाना, कम सुख गया जो कम की हो जाएगा। पर यह कभी सोचा इस बारे भी जान ने एक साल के तक लगातार धरनों के रह के लगातार तकलीफा लगातार दुख झलदिया जिन्होंने गल की उतनी। अज मैं तो यह कहना हाँ भावें किसी तरह भी हो जोड़ा बंदा जोड़ा इंसान भी उन्होंने हमायत नहीं करता, तो जिन्हें के उन्होंने किसानों ने बंद की और उस नजारे बड़ा जोर बड़ा ना ला के अपनी गल सामने पेश किया है, जिसने उन्होंने लिए साधा फर्ज बनता है कि असी उस किसान संघर्ष के लिए अपना योगदान पाइए। जो उन्होंने अज मुजारा अज के दिन लीकिया तो उसे असी इतने जर्मन के होर भी बाकी सारे मुल्क के इस तरह नजारे किए जा रहे हैं। आओ सारे रल के उन्होंने गल बयान करिए और 3 कानून जोड़े ने मोदी सरकार को कहिए तू वापस लवे, जे ना ले तो मतलब यह सिक्का जो है अगला आने वाला वक्त है वो बहुत खतरनाक है। इस करके ये साझा साझे का फर्ज है। सो मैं इन्होंने लाभ अपनी शरीर जी समाप्त करता हूँ। वाहेगुरु जी का खालसा। मजदूर किसान एकता।
बड़े ही लंबे समय तो 30-35 साल तो हर एक प्रोटेस्ट के मुजहरे में अपनी हाजिरी लगाते हैं। उस हिंदुस्तान की भारत सरकार की जबर जुल्म दी नीतियों के खिलाफ इन्होंने सारी जिंदगी संघर्ष लड़िया है। तो अज भी जागरण वसदे पंजाबियों को बेनती की है कि आप कई बार अपन निकिया गर्जा या निके कामों कारण करके ओं झिझक जाते हैं। जेकर जमीन ही ना रही, जेकर उत्थे जो पेरेंट्स बैठे हैं, मापे बैठे हैं, हर एक का जो आप धरती उत्थे जुड़े हाँ, जेकर इतने की कमाई की अपनी जे अपनी उत्थे जो प्रॉपर्टियां हैं, निजी जायदाद हैं, जेकर ये संथालवादी सरकार ने वो हड़प कर ली, तो अब आप जागीए तो वो जो मोर्चा चल रहा है उसकी भरवीं हिमायत करते हुए समापन दे दीए। मैं बेनती करूँगा भाई लखविंदर सिंह जी मल्ली जो उन्होंने जो इंटरनेशनल सिख फेडरेशन जर्मनी के प्रधान हैं, वो आगे अपनी गल रख भाई लखविंदर सिंह जी। अज आप किसानों जो इंडिया में पिछले तकरीबन 10 महीनों तो दिल्ली के बार्डर से बैठे हुए हैं, उन्होंने वास्ते कत्तर हुए हैं, क्योंकि वो किसान वो काले कानून जो कि हिंदुस्तान की सरकार ने किसानों उत्ते थोपे गए, घट गिनतियां के थोपे गए हैं, अपने यारां मित्रां नूं खुश करने वास्ते एक जिहड़े कानून उन्होंने बनाए हैं, क्योंकि मोदी सरकार के दो ही बंदे हैं, बाकी नहीं है, उत्थे 130 करोड़ की आबादी है, वो दो ही हैं अडानी के बानी, उन्होंने वास्ते दो वास्ते कर रहे हैं, क्योंकि दोनों गुजरात के हैं, क्योंकि मोदी के अमित शाह भी गुजरात के हैं, उन्होंने वास्ते कर रहे हैं। जे इन्होंने हिंदुस्तान को लुटिया तो इन्होंने गुजरातियों ने कि मोदी कढ़ लो, किंगफिशर वाला कालिया कढ़ लो, चुनी चौकसी कढ़ लो, जिन्हें भी गुजराती हैं इन्होंने 60% इंडिया का जो पैसा सी वो बाहर कंट्रिया खड़िया इन्होंने गुजरातियों ने। अब ये दोनों अमित शाह तो मोदी की जोड़ी उन्होंने दो वास्ते सब कुछ कर रही है, ना कि बाकी लोगों वास्ते। गिनतियों के अगे दुश्मन सन, क्योंकि जो कि मैं गुजरात के अंदर किया, मोदी मुख्यमंत्री सन, गृहमंत्री अमित शाह हैं, वो भुलना नहीं चाहता लोगों को। घट गिनतियों के दुश्मन लोग इन्हों बचन की लड़ है, असं अजे भी उत्तर अपील करा जड़िया उत्तर घट गिनतियां रह रही हैं, वो किसानों के नाल खून किसानों की मजदूर के किसान एकता के तौर पर अपने हक लैन की गल कर बंद किया होया है। सरकार मोदी दी ते मोदी एंड कंपनी किसानों को समझी नहीं है। अगर जो हिंदुस्तान जींदा ते वो किश्ती लोगों किसानों के सिर ते जी रहा है, इस करके असीं अज उन्हां किसानों की सपोर्ट में आए हैं। भावें साडा विशा होर है उस तो पिछे नहीं, अज हिंदूवाद राम राज की गल करता है ते सिख खालसा राज की करता है, इहदे च अंतर कोई नहीं है। जेकर भुलेखा ते ये मोदी वाले तुसीं कढ लो, राम राज ते खालसा राज दे विच कोई अंतर नहीं है, सिख खालसा राज की गल करता है। इसलिए अज असीं किसानों वास्ते आए हैं, किसानों के हक वास्ते, किसान बार्डर से बैठे हैं, उन्होंने पुत्र विदेशों में भी बैठे खालिस्तान की गल करते हैं, किसानों की गल करते हैं, क्योंकि किसान एक बहुत बड़ा जरूरी हिस्सा है वड़िया दुनिया का। जर्मन के भी किसान हैं, दुनिया के किसान हैं। अगर जो किसान जींदा तो दुनिया जींदी है, अगर जो किसान खत्म हो गया दुनिया खत्म हो जाएगी। इसलिए असं उन्होंने वास्ते पहुंचे हुए अगर 13 मोदी जो न्यूयॉर्क का वाशिंगटन के हाल होया वो चेता कर रहा हर कंट्री च होएगा, क्योंकि किसानों ने मत्था लाया है, किसान पिछे नहीं हटूगा, अब तेरे काले कानून वापस करके फिर ही पिछे हटूगा। इन बेनती यात्रा वाहगुरू जी का खालसा वाहगुरू जी की। भाई लखविंदर सिंह जी मल्ली प्रधान इंटरनेशनल सिख फेडरेशन जर्मनी,
जिन्होंने ये मोदी और अमित शाह की जोड़ी ने जो बड़े ही लंबे समय तो 2002 तो जो गुजरात के विच कीता ते जो अज कर रहे हैं उन्होंने बड़े ही विस्तार दे नाल दस्या। मैं बेनती करूँगा जिन्हें भी साढ़े इतने पंजाबी मुजहरे पर आए हैं सिख आए हैं उन्होंने हम जो चाह पानी छक लिया आ मेरा ख्याल पकौड़े भी छक ले आ बेसन भी खा लिया हूँ थोड़ा गर्म हो गया प्लीज लागे लागे आ जाओ सारे बेनती है क्योंकि थोड़ा जहा टाइम हो रहा जिन्होंने चाह पानी छक लिया वो हूँ जरा लागे लागे आ जाओ तद के अपना जरा ये जोश है ये सही तरह बनया रहे। हूँ मैं बेनती करूँगा अपने बटर खालसा इंटरनेशनल दे कुलदीप सिंह जी हैप्पी उन्होंने कि वो आगे अपने प्यार रखे भाई कुलदीप सिंह जी हैप्पी बब्बर खालसा इंटरनेशनल तो उन्होंने बेनती है कि वो आन अपनी गल रख। किसान मजदूर एकता किसान मजदूर एकता बोले किसान हाँ किसान मजदूर एकता जिंदाबाद किसान मजदूर एकता परम सत्कार जो गुरु प्यारी खालसा साहब संगत जी अज आप किसानी दे सारे गुरु ने जो जर्मन दे विच चल के आए ने जो कि किसान वीर दी अज की कॉल दिती सी उन्होंने पंजाब बंद पूरा हिंदुस्तान बंद का सदा दिता सी वास्ते अज असी जो साड़ी मैसी किसानी के मसले के किसानी के इन्होंने मोहरे आए हैं इन्हों इस करके दस वास्ते आए हैं कि साडे हक जो काले कानून तुसां तीन बनाए ने उहदे वास्ते जो साडे किसान वीर उत्थे 10 महीने तो दिल्ली दे अंदरूआं ते बैठे ने उन्हां दा तुसीं कोई मसला हल नहीं कर रहे तुसीं कह रहे जी किसान जिहड़े कानून ने बहुत चंगे ने जो अडानी बानी दे हथ टोके बन के रहिए इधर दूजे बने सिख कौम दे वारस भाई बंदा सिंह बहादुर दे वारस ने जिथे उन्होंने मोर्चा लाया उत्थे सिर ते जा सकता पर उहदे तों कदी पिछे नहीं हटे ये साडा दावा आ क्योंकि साडे बजुर्गों तों सानूं विरसे च इह चीज़ मिली है जे ये अहीं वापस साडे काले कानून करवा के रवांगे इहनूं अज कर दिओ इहनूं कल कर दिओ ये तुहानूं करने पैणगे। अज पूरे हिंदुस्तान दे विच जिहड़े किसान वीर एकत्र होए ने सानूं बहुत बदनाम किया ये अतवादी ने ये वक्खवादी ने ये हमेशा धक्का करते ने पर सिख कौम हमेशा मजलूमों के नाल खड़ी हुई है तो हमेशा मजलूमों के नाल खड़ी रहेगी पर अज साडे अपनी हकों की गल है साडे आने वाले बच्चों का भविष्य उन्होंने असी कभी भी गंदला नहीं होने देवे कभी इन्हों डानिया बानिया अपनी जमीन के उत्ते प्यार नहीं धर देवे कभी जो किसान ना तो अलावा जो मजदूर वर्ग उन्होंने जो तुम अडानी बानी चाहता उन्होंने जो अब तुम सेब जोड़े जगह खरीद रहे जे कश्मीर के उतों तुम 70 रुपये के हिसाब नो खरीद रहे जे हो 300 रुपया 250 रुपया अपना मार्का ला के बेच रहे जे ये किसान कभी भी नहीं होने देंगे योजा समा भी आएगा किसान अपना आप जरा बड़ा वधिया तरीके अपना पालन पोषण कर सकता पर असी कभी भी तहानू अपने हकों से डाका नहीं मार देवे। मोदी साहब ताडे वर्गे जुर्माने इतने कई आए ने कई गए ने जो हिंदुस्तान अंग्रेजों तो याद करवा सकते हैं भगत सिंह होरां ने छोटिया छोटिया उम्र के फांसी के रस्से चुमे जिंदे वांग सुखे वांग हस हस के फांसी के रस्सिया प्यार किया ते कदी भी ताडे मोरे गोडे नहीं टेके ये भाई बंदा सिंह बहादुर का जो अं वारस के विरसे च मिलिया अं बेनती करते हैं कि इन्हों बड़े अच्छे तरीके दे नाल तुसी टेबल टॉक करके अपने कानून वापस लै लवो तो सब तो बेहतर यही गल है अंत में आई संगत जी आया बोलदियां गति वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। सो वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। सो मैं कुलदीप सिंह जी हैप्पी जिन्होंने अपने विचार रखे
ਅਸੀਂ ਸਮੁੱਚੇ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੀਟੀਸੀ ਜੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਅਤੇ ਜਾਗੀ ਮੁਕਤਾ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬੋਲੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜੋ ਵੀ ਮੀਡੀਆ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈਵ ਕਰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀਆ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਜੋ ਮਜ਼ਾਹਰੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਜੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਜੋ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤਦ ਕਿ ਉਸ ਗੂੰਗੀ ਦੋੜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਤਕਰਾ ਕਰਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਬਰੂਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਭਾਰਤ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਜਾਗ ਉੱਠਿਆ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੁੰਦਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਲ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ ਦੋ ਮਿੰਟ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੁੰਦਣ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਿਸਾਨ ਏਕਤਾ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬੋਲੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਆਪਣੇ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੋਲ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੁੱਸਾ ਅਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰੋਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਜਾਂ ਲਾ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਹੈ ਪਿਛਲੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਨੂੰ ਤਮੰਡਿਆ ਵਾ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੂੰਜ ਹੈ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਯੂਰਪੀਨ ਇੰਗਲੈਂਡ ਅਮੈਰੀਕਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀਆਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੂੰਜੀ ਪਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਐਸੀ ਕੱਟੜ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਿੰਦੂ ਸਰਕਾਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਪਰ ਉਹ ਕੱਟੜਵਾਦ ਜਿਹੜੇ ਹਰੇਕ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਐਸੀ ਆਈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਲੋਕ ਨੇ ਛੋਟੀਆਂ ਜਾਤੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਅਤੇ ਅਮੀਰਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਇਹ ਆਪਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵਾ ਵੀ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਅਮੀਰਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਲੋਬੀ ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਖਾਨਦਾਨ ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਬੋਲਬਾਲਾ ਹੁਣ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਵੀ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਲੀਟ ਕਲਾਸ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਇਹ ਹੁਣ ਦੀ ਨਹੀਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 15-20 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਚੱਲਣ ਡਿਆ ਵਾ ਵੀ ਇੱਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਤਾਕਤ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹੀ ਅਮੀਰ ਅਤੇ ਗਰੀਬ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ ਉੱਥੇ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹੋਰ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਰਸ਼ੀਆ ਲਾ ਲਓ ਕਿਤੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਚੱਲਿਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਚਲਾਇਆ ਸੀ ਉਹਨੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਰਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਰਮਨ ਦੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖੋ ਕਿਸਾਨੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਆ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਕੇ ਤਾਕਤ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਕਹਿਣਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਪਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹਾਕਮ ਵੱਧ ਕੇ ਆਇਆ ਹਮਲਾਵਰਾਂ ਵੱਧ ਕੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਉਹਦਾ ਡੱਟ ਕੇ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਯੂਪੀ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਾਸ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵੇਖੋ ਕੀ ਹੈ ਮੰਡੀਆਂ 'ਚੋਂ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਵੇਚ ਸਕਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਰੁੜਦੇ ਆ ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਹੀ ਖੜ ਗਏ ਜਦੋਂ ਉਹ ਖੜ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਗਈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਰੈਲੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਮਤਲਬ ਕਿ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਪਾਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਟਿਕ ਦੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹ ਕੋਈ ਬਰਾਬਰਤਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਵੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿਆਰੇ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਨੁਮਿੰਦੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋੜੀਦਾਰ ਆ ਉਮੀਦ ਭਰਾਣੇ ਲਾ ਲਓ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਲੀਗ ਕਲਾਸ ਆ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਹੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਮਾਲਕ ਆ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਮਾਲਕ ਹੀ ਨਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਨੌਕਰ ਦੀ ਕੀ ਹੈਸੀਅਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਨੌਕਰ ਕੀ ਮੰਗ ਸਕਦਾ ਮਾਲਕ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਐਸੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਕਰੀਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਇੱਕ ਫੰਦਾ ਪਾ ਲਈਏ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਗਰੀਬੀ ਦੀ ਲੈਣ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟ ਦਈਏ ਇਹ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਨ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਨ ਮੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਰਨ ਜਿੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੌਕਰ ਹੋਣ ਮਾਲਕ ਸ਼ਾਹੀ ਨਾ ਹੋਣੇ
तो इसलिए बहुत वड्डी तादाद के धन्यवाद है जिन्हें भी वीर ने नज़ारे प्रोटेस्ट करते हैं तो बहुत खुशी की गल भी है वध चढ़ के होना चाहिए सारे जिनी भी विरोधता मोदी सरकार की होवे अंबैसियां दे गाड़ी आ के इन्हों नमन देंगे तो खास करके मैं बेनती करता अपने वीरों को इतों की सरकार के भी पिछले दिन भी कई मिलने मिलने का सूँ मौका मिले उसकी भी गलबात की तो उन्होंने सूँ कहा वा भी तुम इस तरह करो मेमोरेंडम तैयार करके इतों की गवर्नमेंट में भी दो तो यह बड़ी वड्डी गल है भी जे अपने डेलीगेशन जाके लोकल गवर्नमेंट में मिलन तो इन्हों का स्यापा करन कई पासे मोदी सरकार मोदी सरकार काले कानून काले कानून बड़े सुनिहाल वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह कैसा विकास हिंदू अपने विचार रखे मैं बेनती करता भाई बलदास सिंह जी सिख सेंटर फिल्मफेयर के प्रधान भाई बलदार सिंह जी वो अपने विचार विचार सांझे मजदूर इस उत्ते लोड़ी बहस नहीं करवाई गई वोटिंग नहीं करवाई गई तो धक्के पास करके जो ये राष्ट्रपति को अज के दिन भेजा गया तो राष्ट्रपति ने उस तरह ही अपने कठपुतली होने का सबूत देते जरा इस कानून के दस्तखत कर दिए कि इस लागू करने एक राह पत्थरा कर दिता लेकिन असी धनवादी हाँ पंजाब के किसान जथेबंदियों के जिन्हों ने बड़े ही वधिया तरीके कानूनों का जोड़ा पर्दाफाश किया लोगों की कचहरी में जाके इस कानून के की नुकसान ने की जड़े ये किसानों आने वाले समय में खमियाजे भुगतने पैणगे वो बड़े वधिया तरीके चौपालों में जाके पंचायतों करके उन्होंने ये जड़े कानून ने लोगों ने इस गल दिमाग में पाया कि जे लागू होंगे ने तो एक पंजाब का ही नहीं पूरी किसानी का जोड़ा भविख है हिंदुस्तान के जोड़ा धुंधला हो जाएगा सो इस सारिया ने हुंगारा दिता जेकर पहले पंजाब तो गल शुरू हुई तो हरियाणे ने जड़ा इस पूर्ण सहयोग दिता जदों दिल्ली वालों चाले पाए तो तुम जानते हो कि किस तरह खट्टर सरकार ने इन्हों रोकण के लिए किसानों रोकने लिए किस तरह बार्डर के उत्ते जड़ा जमावड़ा करके जड़ा फोर्सों का इन्हों रोकण की कोशिश की लेकिन उस वेले हरियाणे के किसानों ने अपना संपूर्ण सहयोग दे के जिहड़ा पंजाब के किसानों की मदद की ते ए सारे जड़े ने दिल्ली के बार्डर पर पहुँचे जिहड़ा कि मोदी सरकार को कदे भी ये आस नहीं सी कि इन्ना वड्डा इकट्ठ जिहड़ा वो दिल्ली दीआं गुरुआं दे आ के बैठ के कभी सानू परेशान भी कर सकता है बेशक तुसीं ढिंड हो कई बार तुहाडे नाल किसानां दीआं मीटिंगां हो चुकियां ने तुहाडा तोमर ये गल मन चुका है कि इहदे विच कई कमियां पेशियां ने लेकिन जदों भी तुम अपने प्रेस राही लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हो तो उसे इन्होंने कानूनों के सिर्फ फायदे भी लेंगे हो जोड़ा थोड़ा तोमर जोड़ा किसानों दीडिया में मन के ये गल कह चुका है कि ये जो कमी पेशी उस दूर करने लिए तैयार आ सिर्फ हाथ जोड़ के साथ वास्ता सिर्फ इन रद्द ना करो जे थोड़ा ही खेती मंत्री ये गलों पर सहमति देता है कि इन रद्द नहीं करना तो यह भेटता की जी सब तो वही जी निशानी है बेशक ये जरा संघर्ष है तुम समझते हो कि सानू ज़्यादा नुकसान नहीं पहला कभी तुम खालिस्तानियों मड़न की कोशिश की कभी कामरेडा तो कभी किसी तो हूँ ये लोगों का जरा संघर्ष बन चुका है पूरे हिंदुस्तान में इस हमायत मिल रही है तो तुम्हें यह पता है कि जोड़ा हिंदू कवि एजेंडा से ज
जिहड़ा आरएसएस ने उलीकिया से इतनी हिंदू राष्ट्र जिहड़ा असीं हुण बनाउणा है वो तुहाडा मेरे ख्याल च 100 साल भी यह सपना जिहड़ा पूरा नहीं होना। इस संघर्ष की होर तां भावें कोई प्राप्ति नहीं होवे लेकिन जिहड़ी एक दूजे प्रति मानवता का जिहड़ा प्यार है वो इस संघर्ष विच असीं आप वेख्या तुहाडी प्रेस ने वेख्या बेशक भावें तुसीं उस नूं मुनकर हो किस तरह सरहदों के उत्ते बैठ के बिना किसी भेद भाव तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों ने जिहड़े भी किसी ने किसान का हमदर्दी सन उन्होंने अपना जिहड़ा सहयोग दिता है। सो तुहानूं ये गल्लां जिहड़ियां समझ आउणियां चाहीदियां तुसीं सरकार हो लेकिन समा जिहड़ा बहुत बलवंत है बहुत बलवान है कभी भी जिहड़ा कोई भी दिक्कत चाहे दुनिया से आया जिहड़ा गुजर नहीं गया सलाम सहन नहीं गया तो कहीं भी मोदी साहब नहीं रहना। सो कृपा करो अपनी अकल हाथ मारो सिर्फ एक होने का सबूत ना दो सिर्फ वक् वक् सूट पा के अपना आप जो घोषणा करो कि तुम एक वधिया पीएम हो तुम लोगों की आवाज़ सुनो इस वे जो किसानों ने 700 तो ज़्यादा किसान जोड़े ने अपनी जान गवा चुके हैं तो शर्म आनी चाहिए है उन्होंने मौत का ख्याल रखो वो इस तरह अपने परिवारों को छोड़ के अभी भी दिल्ली के बाड़ियों से बैठे ने। सो विदेशों में बैठे असी ये दर्द महसूस कर रहे हैं तुम हिंदुस्तान के राजे हो के ये जरा दर्द महसूस नहीं कर रहे तुम ये गल जी 100 फुट जोड़े ने कानून रद्द करने चाहिए ने ताकि किसान जोड़े ने अपनी किरत जी दोबारा अपने खेतों में जाके कर सकन। मैं समूह जो अज हाजिर हुए ने दोनों जोड़े सारे वीर का तहत दिल धनवाद हाँ कि मोदी सरकार ने फिर लाण कमाता होया इतने ही खाता जाचक हाँ कि यह काले कानूनों में जल्दी तो जल्दी रद्द किया जाए ताकि किसान अपने परिवारों में खुशी न पक सकन। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। ये सन भाई बलकार सिंह जी प्रधान गुरुद्वारा सिख सेंटर फरीदकोट जिन्होंने अपने विचार रखे हैं उस मोदी हुकूमत ने यह दर्शाया है कि किस तरीके के नाल जो किसानों का संघर्ष उत्थे चल रहा है उस संघर्ष में हर एक वर्ग ने हर एक बाणी ने उसकी सपोर्ट की है उसकी हिमायत की है तो इस संघर्ष की वड्डी देन है कि जिते उस देश के धर्म के नाम के उत्ते जात के नाम के उत्ते जिते मोदी की फांसीवादी हुकूमत वालों वंडिया पाई जा रही सन उत्थे इस किसानी संघर्ष ने एकता आपसी प्यार उन्होंने ताकतों के खिलाफ खड़ गई हैं तो हम वो दिन दूर नहीं जिस दिन इस हिंदुस्तान के उस संयुक्त किसान मोर्चे की उन्होंने हर एक वर्ग की जित होगी। मेरे मुँह चो द्वारा बार बार हिंदुस्तान निकल जाता है पर हिंदुस्तान इसका कोई भी नाम नहीं है क्योंकि इसका नाम पहला भारत है तो इस भारत के इस टाइम जो फांसीवादी मोदी की कट्टर हुकूमत कारज है तो इस तो हर एक वर्ग दुखी है तो अज असी उस किसानी संघर्ष की हमायत के जो किसानों ने अज पूरे भारत के बंद की कार दिखती हुई सी उसने इस नुकसान के इस भारतीय हुकूमत के जो सफात काम राही उस मोदी हुकूमत को यह सुनेहा देने के असी उन्होंने किसानों के नाल हाँ इस तरह साढ़े वक्त वक् गुरद्वारा प्रबंधक कमेटियां तो पंथक जथेबंदियों का जिते पूर्ण सहयोग है उत्थे जो गुरद्वारा कानून की कमेटी आई हुई है उन्होंने वालों भी इस किसानी संघर्ष की हिमायत की जा रही है। हम मैं बेनती करता भाई जतेंद्रवीर सिंह उन्होंने कि मैं जतेंद्रवीर सिंह उन्होंने तो पहला अपने भाई अवतार सिंह जी बबे खालसा जर्मी वो अपने विचार रखे स्नेहा देंगे कि असी उस किसानी संघर्ष के नाल मोढ़े नाल मोढ़ा ला के खड़े हाँ क्योंकि जो भी कौम अपने इस हुकूमतों के खिलाफ संघर्ष कर दिया हैं सह कौम का एक फर्ज है कि वह लड़ रही कौम वो नतानिया कौम के नाल हमेशा मोढ़े नाल मोढ़ा ला के खड़िया हैं। हम बेनती है भाई अवतार सिंह
ਕੁਸ਼ਰਾਮਪੁਰ ਜੋ ਪਤਨ ਖਾਲਸਾ ਜਰਮੀ ਦੇ ਆਗੂ ਹਨ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨਗੇ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜੋ ਸੱਤਾ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਅੰਨੀ ਤੇ ਬੋਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆਏ ਦਿਨ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹ ਜੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਠੂ ਬਣੇ ਹੋ ਉਹ ਹੀ ਕੰਮ ਦੁਆਰਾ ਆਰੰਭ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮਾਰੂ ਕਿਸਾਨ ਮਾਰੂ ਕਾਨੂੰਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨੇ ਹੀ ਪੈਣੇ ਹਨ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਇਸ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਖੂਨ ਦੇ ਕੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜੋ ਇਹ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਦਾ ਅੱਜ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਸਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਨਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਸਹਿੰਦੇ ਅਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣਾ ਜੋ ਸੰਘਰਸ਼ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਵਾਂਗੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਇਹ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਆਪਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਬਾਕੀ ਜੋ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਵੱਖਵਾਦੀ ਕਦੀ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਜੇ ਕਿਤੇ ਗੂਗਲ ਦੇ ਸੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਤਾਂ ਜੋ ਭਾਰਤ ਦਾ ਮੁੱਖ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਆ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮਿਲਜੂਗਾ ਜੋ ਜਿਸਨੇ ਇਤਨੇ ਇੰਨੇ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਆ ਉਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਲਿਆ ਕੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇਹ ਹੋ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਇਹ ਸਨ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬੱਬਰ ਖਾਲਸਾ ਜਰਮਨੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇ ਹਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਅਜੇ ਪਾਤ ਸਿੰਘ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਉਣਗੇ ਅਜੇ ਪਾਤ ਸਿੰਘ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਅੰਬਾਸੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਦੇ ਨੇ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਿੱਖ ਚਿਹਰੇ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਗੁਰਦਾਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਬੁਲਾਉਣ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਯੋਧੇ ਖੜੇ ਨੇ ਇਹ ਹਿੰਮਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਕਤਾਰ ਤੇ ਥੋੜੀ ਹੈ ਪਰ ਜਜ਼ਬਾ ਬੜਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਖੜੇ ਰਹਾਂਗੇ ਆਓ ਇਹਨਾਂ ਨਾਂ ਦਾ ਜੈਕਾਰਾ ਲਈਏ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਕਰੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇ ਹਨ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਜੀ ਰੀਟਾ ਜੀ ਜੋ ਉਸ ਮੋਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਅਕਿਰਤ ਧਨ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅੱਜ ਜੋ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਕੇ ਜਿਸ ਤੋਂ ਹਰ ਵਰਗ ਦੁਖੀ ਹੈ ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਰਾਹੀਂ ਇਸ ਮੋਦੀ ਅਕਿਰਤ ਧਨ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਸਿਆਪਾ ਤੇ ਲਾਂਚ ਤਾਂ ਪਾਉਣਗੇ ਪੈਂਜੀ ਵੀ ਕਰ ਹਾਂਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਮਨ ਭਾਗਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ
कोई शर्म नहीं होगा, वो आराम नाल अपने अमेरिका जा रहा है, अपने पंजाबी किसी पास घट नहीं है, हर पर स्यापे ही होंगे, वो स्यापे ही होंगे रहने जब तक अपने काले कानून वापस ना रहे हैं। तो मजदूर की धी हाँ, किसान की धी हाँ, दुख मन के आई हाँ, तो चलो सुन पाएगी है ना, बाकी अपना जो मोदी सरकार, मोदी सरकार गीता जी जिन्होंने अपने मन के बलबदा राही दसिया है कि किस तरह मोदी की सरकार ने उत्थे हर एक वर्ग वर्ग तंग किया होया है। अज जो इस नजारे जो कवर कर रहे हैं, जो साडे पंजाब दे विचों चल रहे हैं, PTC मीडिया वालों की टीम, इस तरह जागी मनुखता वाले भाई गुरिंदर सिंह जी कोहली जो हमेशा इस प्रोटेस्टा की आवाज में बुलंद करते हैं, इस तरह जो फेसबुक के उत्ते जोड़े वीर लाइव दिखा रहे हैं, उन्होंने सारे का बहुत बहुत धन्यवाद है, क्योंकि इस मोदी की हुकूमत के जो इतने के सफारतखाने बाहर हैं, ये सफारतखाने इन जो ड्यूटियां लगिया हुई हैं, पिछले समय के जो ये सफारतखाने के जो इन्हों अधिकारी हैं, इन्होंने अधिकारियों की काली करतूत इतने की जर्मन पुलिस ने जंगी की सी, किस तरीके इन जे एजेंट हैं वो किस तरह इस रोस मुजाहरों बंद कराने इन्होंने गुरद्वारे जो लड़ाई झगड़े कराने वो अपने दलाल अपने हथ कंधे वरत के जो उन्होंने घटिया चालना खेडती है, इस तरह इन्होंने जो इतने के सफारतखाने हैं इनका जोर लगा होंगे है कि किसी को पासपोर्ट की प्रॉब्लम, किसी को वीजे की प्रॉब्लम पा के अगलियां नूं डरा के कि वो साडे इन्हां मजारियां विच ना आउण, इहो जिही घटिया हरकत दा जो पिछले समय के इत्थे दी जर्मन पुलिस ने इन्हां नूं नंगिया किया, फिर इन्होंने उस राह के जो परिंदे सन उन्होंने वापस इंडिया भजना पिया, तो असी इस हिंदुस्तान का जो सफारतखाने हैं साड़ी इन्होंने नाल किसी भी तरह की दुश्मनी नहीं है, क्योंकि ये उन्होंने तनखाहदार मुलाजम हैं, जे मुलाजम हैं ये अपनी ईमानदारी नाल ड्यूटी करन, क्योंकि जो पंजाब दे विच जां हिंदुस्तान दे विच भी अपने हक्कां दी आवाज उत्थे उठाउंदे हन, ते उहनां नूं उह सामने जो उस हुकूमत दे अपनी आवाज अपनी आजादी दी गल करदे हन, ते इसे तरह जो सिख हन उह लंबे समय तो अपने आजाद घर खालिस्तान दी गल करदे आ रहे हन, फिर उन्होंने अपने हक की गल कर तो इन्हों का रोकना किसी तरह भी ये वाजब नहीं है, जो ये अपना उस मनुखी अधिकार भी जो इतने की जर्मन सरकार वालों इतने की हुकूमत वालों दिते हुए हक हैं, उन्होंने हकों के ये डाका मार की कोशिश करते हैं, असी बेनती करते हैं अपने इतने भरावों को कि वो हमेशा इन्हों मुजाहरों के पहुँचना इन्हों तो किसी भी तरह की डर की लोड़ नहीं है, क्योंकि सिख कौम अपने हकों की गल अपने हितों की गल करती आई है करती रहूगी, तो हम मैं बेनती करता हाँ भाई रोहदास सिंह उन्होंने जो अपने आके विचार संतों नाल सांझे करन, मोदी की फांसीवादी हुकूमत यह स्नेहा देन कि जो किसानी संघर्ष चल रहा है असं उस संघर्ष की पूर्ण हमायत करते हाँ। भाई रोहदास सिंह जी, किसान एकता, किसान एकता, गुरु प्यारे साहब जी अज अं छह
फ्रैंकफुर्ट के जर्मन कॉन्फ्रेंस अगे इकट्ठे होए हाँ। इकट्ठे होने का मकसद यही है कि जो साढ़े भरा भैन दिल्ली के वार्डों से बैठी हुई हैं वो तीन कलोना कारे कलोना रद्द करने वास्ते जिसमें जो इंडियन गवर्नमेंट है वो नहीं सुन रही मीडिया एक दो फोटो क्लिक और आस करते हैं कि तीनों कानून वापस करा के ही वापस जाएंगे। असीं उन्हां दे नाल हर पासों मदद लई खड़े हाँ, वो साथ हमेशा ही दिंदे रहांगे। वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतह। फोटो मैं तो सारे कटे हुए फोटो ले लिए। सो ए सन भाई जोगा सिंह जी जिन्होंने अपने विचार रखे हैं, मैं बेनती करता कि जेड़े अजे पिछे पिछे हैं वो लागे आ जाए, क्योंकि आप समाप्ति वाल नूं जा रहे हैं। तो इतने हर एक बंदा अपने दिल से जो बढ़ रहे हैं मेरा गल कर रहे सन कि भावें अज का जो प्रोटेक्ट है, अज का जो नजारा है वो किसानों के हक के है। तो सिर्फ तो सिर्फ अभी गल भी अज उस कायक रद्द कराने की भारतीय भारत के बंद की जो सपोर्ट के इकट्ठे हुए हैं वो गल कर रहे सन कि किस तरह हिंदुस्तान के भारत के जो औरत वर्ग है औरतों के न किन्नी वड्डी पद्धर ते निराशा होए हन। मोदी दी जोड़ी आ ये अपने आप नूं इह चाहुंदी सी कि असीं सारिआं नूं जो इत्थे सैत हिंदू राष्ट्र बना देना, शायद हर एक भारती नूं पेशाब पीण ला देना गऊ दा जां गोहा गोहे का लेप करता देना। पर इस किसान मोर्चे ने अते होर जो घट गिणती हैं उहदे मूंह ते एडा तमाचा मारिया कि मोदी अते अमित शाह की जो सरकार हिली फिरती है, जो उन्होंने भाजपा के नुमाइंदे हैं जो पंजाब में तो उन्होंने घर तो निकलना मुश्किल होया है। पिछले जो तुम देखा होगा भावें कि अभी गुलरबाजी अते होर किसी तरह की गलते यकीन नहीं रखते, पर किसानों में पंजाबियों में जोश ही इन्ना है कि इतों तक कि उन्होंने लीडर के कपड़े भी उतार दिते, उन्होंने घर गोहा सटा गया, क्योंकि गुस्सा ही इन्ना कि यह जो भारतीय जनता पार्टी है जो RSS के लिए काम करती है, जो कारपोरेट घराने के लिए काम करती है, जिन्होंने एक पिन पाए हजू लिया के समुचे भारत के किसानों जो खत्म करना चाहती थी। जिस तरह मेरे को पहलों भी बुलाया ने दसिया कि जेडे ये कानून हैं ये बिहार के होर स्टेटों में पहलों ही लागू हैं, हरियाणा पंजाब के जेड़ा मंडीकरण सिस्टम से जो ये खत्म करना चाहिए आरटी सिस्टम खत्म करना चाहिए, तो पंजाब का किसान जिन्होंने पता लगा जो पहला ही मरण के किनारे के उत्ते जो उत्थे दियां पॉलिसियां सन जो उत्थे दे कानून बना के किसानों कसियारे बनाया जा रहा सी, पानी खोया गया, पानी पंजाब का किन्ना डूंगा चला गया, पंजाब दियां जमीनां जो इन्होंने कई तरह के होर नशा उत्थे दे के पंजाब के किसानों बिल्कुल खत्म करने चिकित्सा सी। जो मंडीकरण सिस्टम जिहड़ा के साडे पुरखां दे समें तों चलदा आ रहा है, जदों किसे किसान नूं लोड़ हुंदी है ते ओह जा के आरती आरती दे कोल जा के अपनी गल रखदा है ते उस कोल जा के अपना जो है आर्थिक सहायता लैंदा है अते फसल सिट के ओह मोड़दा है। इन्होंने ओह भी खत्म कीता मंडीकरण सिस्टम इस कानून दे राहीं खत्म करन नूं, आरती सिस्टम खत्म करन नूं। भरावो एक कला किसानों के नाल धक्का नहीं, यह मजदूरों के नाल मजदूर साथ नहीं जो मंडियों में काम करता वो
ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਆੜ੍ਹਤੀ ਭਾਈਚਾਰਾ ਖਤਮ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਵਪਾਰੀ ਖਤਮ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕਿਸਾਨ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਸਿਹਾਰੇ ਬਣਾਉਣੇ ਹੀ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਜ਼ਾਹਰਿਆਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਬਣਾਇਆ। ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉਹ ਹੱਕ ਖੋਲੇ ਜਾਣ ਅਤੇ ਉਹ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਣੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਘਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੋਦਾਮ ਬਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜੋ ਉੱਥੇ ਸਟੋਰ ਬਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਭਾਵ ਛੋਟਾ ਵਪਾਰੀ, ਛੋਟਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਕਿੱਤੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਹ ਹੈ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਉੱਠੇ ਹਨ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਨੂੰ ਲੜਾਇਆ ਗਿਆ, ਕਦੀ ਪਾਣੀਆਂ ਦਾ ਰੌਲਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਜਿੰਨੀ ਸਪੋਰਟ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੱਖ ਜੋ ਹੈ ਖੱਟਰ ਸਰਕਾਰ ਹਿਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਖੱਟਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੱਟਰ ਦੇ ਕੋਈ ਨਾਕਰਾਂ ਲਕੀਰਾਂ ਕਢਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹੜਾ SDM ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜੋ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਡਿਸਚਾਰਜ ਕਰਾਇਆ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਬਣਾਈਆਂ। ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਾਡਾ ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲੱਗ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੋਹਰੇ ਲੱਗ ਕੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਿਆਣੇ ਵਿੱਚ ਸਹਿਯੋਗ ਕੀਤਾ। ਭਰਾਵੋ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੜਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਰੋਟੀਆਂ ਸੇਕਦੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਜਾਤ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਨਹੀਂ, ਸਮੁੱਚਾ ਭਾਰਤ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਜਾਗ ਉੱਠਿਆ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਸ ਭਾਰਤ ਭਾਜਪਾ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਪਈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਹਰਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਹਾਲ ਆ, ਯੂਪੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹਾਲ ਹੋਣ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜੇਕਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਜੇ ਵੀ ਨਾਂ ਸੰਭਲੇ ਤੇ ਜੋ 24 ਤੱਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭਾਰਤੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਜਮਾਤ ਹੈ ਉਹ ਉੱਠ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਘਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ RSS ਦੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਵਿਰੋਧ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੀ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਆਦਿਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਇਹ ਜੋ ਬ੍ਰਾਹਮਣਵਾਦ ਨੇ ਗਲਬਾ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਜੋ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਾਲ ਫਸਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਸ ਬ੍ਰਾਹਮਣਵਾਦ ਦੀ ਜੋ ਗੁਲਾਮੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਵਰਗ, ਹਰ ਸਟੇਟ, ਹਰ ਸੂਬਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲੇ। ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਉਹ ਸੂਬੇ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਣਗੇ, ਸੂਬਾ ਕੋਲ ਖੁਦ ਮੁਖਤਿਆਰੀ ਹੋਊਗੀ, ਸੂਬਿਆਂ ਕੋਲ ਵੱਧ ਅਧਿਕਾਰ ਹੋਣਗੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਵਸਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਸੂੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਵੱਸ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਧਾਰਾ 370 ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਜੋ ਵੱਧ ਅਧਿਕਾਰ ਸਨ, ਜੋ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਭਾਰਤ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਤਮ ਕੀਤੀਆਂ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਬਾਜ ਬੁਲੰਦ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਾਂ UPR ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਕੇ, NSA ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਤਹਿਤ ਅੰਦਰ ਡੱਕ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਜੱਗੀ ਜੋੜ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਸੀ ਉਹਦਾ, ਉਹ ਵਿਆਹ ਕਰਾਉਣ ਗਿਆ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਹਥਿਆਰ ਨਹੀਂ ਚੱਕਿਆ, ਸਿਰਫ ਉਹ ਆਪਣੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈਵ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀ। 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਜੋ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਤਹਿਤ ਲੰਬੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਕਰਕੇ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਭੁੱਖ ਵੀ ਲਈਆਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜੋ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਬਾਅਦ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਜ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਰਿਹਾਈ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇਣੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਸੁਣਾਉਂਦੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਜੋ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹਰ ਹਰ ਦੁਖੀ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਲੜਾਈ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਲੜਦਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੋਢੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਜੋ ਆਦਿਵਾਸੀ ਹਨ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਰਾ ਹਨ, ਹੋਰ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਹਨ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਚਟਾਨ ਬਣ ਖੜ ਗਏ। ਤੁਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਸੀਗਾ
उसने ये प्रोपेगेंडा करना चाहिए कि जेड़े ये सरदार हैं ये खालिस्तानी हैं जेड़े ये आदिवासी हैं ये नक्सलवाड़ी हैं जां ये पाकिस्तान आईएस दे मुसलमान जेड़े हैं वो एजेंट हैं पर उन्होंने उसे ये गल कही कि साडे जेड़े हैं अहीं जे सरदार खालिस्तानी हैं ते असीं भी खालिस्तानी हाँ सो ये बेनतियां साडा सो मैं हुण बेनती करां जितेंद्र सिंह आके आयंत जो अपनी गल रख भाई जितेंद्र सिंह जी सो उन्होंने बेनती के वह भी आके अपनी मजदूर किसान एकता मजदूर किसान एकता मजदूर किसान एकता बोले परम सत्कार योग गुरु रूप खालसा जी गटके फतेह बुलाओ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। गुरु प्यारी साध संगत जी आज असीं सारे गुरु महाराज जी की बख्शे हुए उस आसे नूं लैके इत्थे आए हैं जिथे गुरु साहब ने खालसा पंथ नूं साजिया सी गरीब मजदूर किरतियां दे अधिकारां दी रक्षा करनी ते अपने हक लई लड़ना ते जुल्म दे खिलाफ आवाज बुलंद करनी। अज उस गुरु महाराज दे बख्शे होए सिद्धांत नूं लैके अज जर्मन तों कोने कोने तों खालसा रूप अज हिंदुस्तान दे विच जो फासीवादी ताकतां फिर चुक रहियां हन उत्थे गरीबां